This is Dr. Pooja here with another video under the subject Biopharmaceutics and Pharmacokinetics. Topic is Individualization of Doses Regimen Unit from Unit 4. And this is my lecture 20. These are the contents. Today we have already discussed these topics in last video, and today I am going to discuss about various dosing of the neonates, infants, children, relevant to child, and dosing, how can we give dose, and what are the various formulas for selecting the dose as geriatric patients, in older patients, as well as we will discuss about the dose adjustment in renal and hepatic impairments. So let's go one by one. Dosing of drugs in neonates. न्यूनेट्स मीन्स वो बच्चे जो बहुत छोटे होते हैं, 0 to 6 मंथ्स के होते हैं, न्यूनेट्स कहलाते हैं। देन इन्फेंट जो 1 to 2 ईयर्स के जो स्टूडेंट जो बच्चे होते हैं, जो छोटे बेबीज़ होते हैं, वो इन्फेंट्स कहलाते हैं। चिल्ड्रंस जो बिलो 6 ईयर्स बट एबव 3 ईयर्स जो होते हैं, वो हमारे चिल्ड्रंस में काउंट किए जाते हैं। सो न्यूनेट्स चिल्ड्रंस, इनपे क्या होता है, बहुत ही कम फैट कंटेंट होता है बॉडी में। किसी भी डोज को हम अगर देते हैं तो उसके एडवर्स इफेक्ट या टॉक्सिक इफेक्ट के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। दैट्स वाई बॉडी की सरफेस एरिया को काउंट करते हुए हम न्यूनेट्स में डोजिंग को जस्ट हम इसे देते हैं। सो न्यूनेट्स एंड इन्फेंट्स चाइल्ड्स रिक्वायर डिफरेंट डोजेस देन इन कंपेरिजन टू एडल्ट्स बिकॉज दे हैव डिफरेंसेस इन बॉडी सर्फेस एरिया। फैट कंटेंट कम होता है, एज ऑलरेडी आई हैव टोल्ड यू। टोटल बॉडी वाटर कंटेंट एंड एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड ऑन पर किलोग्राम बॉडी वेट के बेसिस पे हम इसे काउंट करते हैं। सो दोज फॉर सच पेशेंट्स आर कैलकुलेटेड ऑन द बेसिस ऑफ देयर बॉडी सर्फेस एरिया, नॉट ऑन बेसिस ऑफ बॉडी वेट। जस्ट रिमाइंड वन थिंग, द टोटल बॉडी वेट विल बी बॉडी सर्फेस एरिया इन केस ऑफ न्यूनेट्स एंड चिल्ड्रंस एंड नॉट ऑन द बेसिस ऑफ बॉडी वेट। सो द इक्वेशन इज सर्फेस एरिया इन मीटर स्क्वायर इज इक्वल टू हाइट इन टू वेट की पावर 1/2/60। इन बाई दिस फार्मूला वी कैन ईजिली कैलकुलेट द डोज फॉर न्यूनेट्स, इन्फेंट्स एज वेल एज चिल्ड्रंस। वे आर TBW इज द टोटल बॉडी वाटर एंड ECF इज द एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड। This is the child's dose formula. Child's maintenance dose can be calculated. What is maintenance dose? The effect of starting dose should be maintained for overall therapy is known as maintenance dose. किसी भी दी हुई अमाउंट, जो भी ड्रग सिलेक्ट की गई है उसके अमाउंट के डोज को मेंटेन रखना बॉडी में और उससे तो सो दैट वी कैन रीच द फार्मास्यूटिकल इफेक्ट और थेरापेटिक इफेक्ट, दैट इज़ नोन एज मेंटेनेंस डोज। चाइल्ड्स के लिए डोज क्या है, सरफेस एरिया ऑफ चाइल्ड। चाइल्ड डोज इज इक्वल टू सरफेस एरिया ऑफ चाइल्ड इन मीटर स्क्वायर अपॉन 1.73 इंटू एडल्ट डोज, वेयर 1.73 इज द सरफेस एरिया इन मीटर स्क्वायर ऑफ एन एवरेज 70 किलोग्राम एडल्ट। एडल्ट डोज की जगह पर हम 70 किलोग्राम रखेंगे, यहाँ पर सरफेस एरिया जो भी इन्फेंट या चाइल्ड का आएगा वो हम यहाँ पर काउंट करेंगे। सो दिस इज द बेसिक फॉर्मूला फॉर चाइल्ड डोज कैलकुलेशन। Dosing of drug in elderly patients. Now the drug should be reduced in elderly patients because they also have less body fat content. That's why we can reduce the dose size for geriatric patients. The lean body mass is decreases, as I have already told all of you. When we talk about geriatrics, then body fat is also decreases in case of geriatric patients. Volume distribution is also decreases, so that due to the frequent urination, the volume distribution may also be decreases. So age-related factors are also there in geriatric cases, like renal impairments, hepatic impairments, like etc. So the dose should be calculated accordingly. So the patient's dose according to geriatric patients is weight in kilogram, the particular weight of that patient's, then 140 under bracket, then minus age in years. What is the actual age of the patient? It may be implemented here, and then under bracket, this whole thing is under bracket and multiplied by the adult dose, that is 70 kilogram, and then it is divided by the 1660. Okay. So by this formula we can calculate the dose for the geriatric patients. Dosing of drugs in hepatic
डिजीज़ हिपेटिक डिजीज़ के केस में क्या होता है डोजिंग में, इट इन्फ्लुएंस द हिपेटिक डिसऑर्डर ऑन द ड्रग बायोअवेलेबिलिटी एंड डिस्पोजिशन इज अनप्रडिक्टेबल बिकॉज द मल्टीपल इफेक्ट दैट लीवर्स प्रोड्यूस। किसी भी हिपेटिक डिजीज़ है, अगर कोई लीवर की डिजीज़ है तो उसमें ड्रग की जो थेरेपी होगी वो स्लो हो जाएगी, क्योंकि जितने भी एंजाइमेटिक डिग्रेडेशन है वो ड्रग को अफेक्ट करेंगे, लाइक रिफैम्पिसिन एक्यूमुलेट इन ऑब्स्ट्रक्शन जॉइंटिस में जब एक्यूमुलेशन होता है तो रिफैम्पिसिन का बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि ड्रग इजीली पास नहीं हो पाती बाय हिपेटिक। ओके, सो दीज आर द सम ड्रग्स इन एग्जांपल विच आर यूज्ड विच हैव डिफिकल्टी इन हिपेटिक मेटाबॉलिज्म। एग्जाम्पल्स ऑफ ड्रग्स हुज कंसंट्रेशन रेशियोज में भी मे हैव हाई एक्सट्रैक्शन रेशियो, एंटी डिप्रेसेंट्स, क्लोरप्रोमाजीन, मॉर्फिन, लिवोडोपाप्रोपेनोलॉल एक्सेट्रा, एंड लो एक्सट्रैक्शन रेशियो कंटेनिंग ड्रग डायजेपैम, कार्बामेजिपैन, वारफरिन एंड फेनाइटोइन। एक्सट्रैक्शन रेशियो व्हाट इज इट? इट इज़ द मेजर इन रीनल फिजियोलॉजी। रीनल फिजियोलॉजी को जज करने का ये एक मेथड होता है। प्राइमरली इट इज़ यूज टू कैलकुलेट रीनल प्लाज्मा फ्लो। रीनल प्लाज्मा फ्लो का क्या कंसंट्रेशन है किडनीज में और प्लाज्मा के फ्लो का कंटिन्यूएशन क्या है, उसको जज करने के लिए एक्सट्रैक्शन रेशियो को निकाला जाता है। सो हाई एक्सट्रैक्शन रेशियो एंड लोअर एक्सट्रैक्शन रेशियो टू टाइप्स में इट विल बी डिवाइडेड। इट शुड बी हाई एक्सट्रैक्शन रेशियो शुड बी लेस देन 0.3 एंड लो एक्सट्रैक्शन रेशियो मस्ट बी 0.7। सो डोजिंग ऑफ ड्रग इन रीनल डिजीजेस, रीनल डिजीज में पेशेंट्स में क्या होता है कि किडनी फेलर के चांसेस हो जाते हैं, जिसकी वजह से पेशेंट में ड्रग की जो हाफ लाइफ है वो बढ़ जाती है, बायोअवेलेबिलिटी बढ़ जाती है और इसके साथ में टॉक्सिसिटी के चांसेस भी बढ़ जाते हैं, बिकॉज ड्रग मे नॉट बी एलिमिनेटेड फ्रॉम द रीनल ऑर्गन्स। हैंस डोज एडजस्टमेंट्स शुड बी टेकन इन अकाउंट ऑफ रीनल फंक्शन ऑफ द पेशेंट। फ्रैक्शन ऑफ अनचेंज ड्रग मे बी एक्सक्रीटेड इन द यूरिन। जो एडजस्टमेंट इन केस ऑफ रीनल डिजीज आज कैरियड आउट मेनली बाई 3 अप्रोचेस। नंबर 1, डोज एडजस्टमेंट बेस्ड ऑन टोटल बॉडी क्लियरेंस, डोज एडजस्टमेंट बेस्ड ऑन एलिमिनेशन रेट और हाफ लाइफ, एंड डोज एडजस्टमेंट इन रीनल फेलियर। सो दीज आर द 3 डोजिंग अप्रोचेस। इन दिस वे वी कैन कैलकुलेट द डोज फॉर पेशेंट्स। डोज एडजस्टमेंट बेस्ड ऑन टोटल बॉडी क्लियरेंस, दिस फॉर्मूला मे बी कंसिडर्ड। कंसंट्रेशन इन स्टडी स्टेट एवरेज इज इक्वल टू फ्रैक्शन ऑफ डोज एंड अब्सॉर्ब्ड इन टू एक्स नॉट अपॉन क्लियरेंस। एक्स नॉट इज द X0 और X0 is the maintenance dose. F is the fraction of dose absorbed and clearance is the total renal clearance. Okay, so this is the rearranging equation. Dose adjustment in elimination rate constant. In case of elimination rate constant, this formula may be considered. These are some drugs required for dose adjustment in renal impairment. When renal impairment takes place in the body, these drugs may be adjusted, may be seen for the their adjustment therapy. Opioids, diuretics, cardiac glycosides or cardiac drugs, drugs used in gout like allopurinol, others, opioids, morphines, etc., antibiotics, antifungals may also be adjusted according to dose because in renal impairment. So these are some drugs, uremia, these are the references. Thank you.